पूर्व दिशा से आई हूँ, रोशनी का संदेशा लाई हूँ। बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं, पल लागे अति दूर कबीरा, पल लागे अति दूर। मैं पश्चिम दिशा से आई हूँ और रात्रि का संदेशा लाई हूँ। राखो राखी साया, मान सके ना कोई, बाल न बाका कर सके जो जग बैरी होए। मैं उत्तर दिशा से आई हूँ, भाईचारे का संदेशा लाई हूँ। गुरु गोविंद दो खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने, गोविंदियो बताए कबीरा, गोविंदियो बताए। मैं दक्षिण दिशा से आई हूँ, शिक्षा का संदेशा लाई हूँ। Sir, to start this fire camp. यस सभी खड़े होंगे। खड़े आप रखो नीचे, आप भी रखो बच्चे नीचे। शाबाश, ये मिसाल ही ऐसे रखनी, सर नीचे रखनी अपना चारों तरफ से। वेरी गुड। आग हुई है रोशनी, आओ आओ आग के पास। आग से रोशन अपनी बस्ती, आग से रोशन अपनी बस्ती, कैसी रंजो अलम को भूला हो। आग हुई है रोशन, आओ आओ आग के पास। पीछे चलो। सूरज डूबा निकले तारे, खत्म हुए सब काम हमारे, दिल करे बाग जगाओ, आओ आग के पास। आग हुई है रोशन, आओ आओ आग के पास, आओ आग के पास, आओ आग के पास। करते हैं स्वागत आपका, आप यहाँ जो आए, आपके आने की खुशी, स्वागत दीप जलाए। करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से। शीश झुकाते हैं हम मिलकर प्यार और सम्मान से, शीश झुकाते हैं हम मिलकर प्यार और सम्मान से, प्यार और सम्मान से। स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से। आज का दिन है न्यारा प्यारा, आप बने आदर्श हमारा। आज का दिन है न्यारा प्यारा, आप बने आदर्श हमारा। रंग बिरंगे फूलों से स्वागत करते हैं, रंग बिरंगे फूलों से
स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से। नई प्रेरणा आपसे पाए जीवन अपना सफल बनाए, नई प्रेरणा आपसे पाए जीवन अपना सफल बनाए। आशीर्वाद आपका लेके स्वागत करते हैं, आशीर्वाद आपका लेके स्वागत करते हैं, स्वागत करते हैं, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से, स्वागत करते हैं आपका हम सब मिलकर प्यार से। On my honor, I promise that I will do my best to do my duty to God and my country, to help other people and to obey the Scouts law. Thank you. मैं मर्यादा पूर्वक प्रतिज्ञा लेती हूँ कि मैं यथाशक्ति ईश्वर और अपने देश के प्रति अपने कर्तव्य का पालन करूँगी, दूसरों की सहायता करूँगी और गाइड नियम का पालन करूँगी। Scout is trustworthy. विश्वसनीय होती है। ला नंबर 2, A scout is loyal. गाइड वफादार होती है। आ गया। A scout is a friend to all and a brother to every other scout. गाइड सबकी सहेली होती है और प्रत्येक गाइड की बहन होती है। आ गया, आते जाओ। A scout is courteous. एक गाइड रहमदिल होती है। वेरी गुड। आ गया। A scout is friend to animals and loves nature. गाइड जानवरों की दोस्त होती है और हर कुदरती नजारों से प्यार करती है। A scout is disciplined and helps protect public property. गाइड अनुशासनशील होती है और सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा में सहायक होती है। A scout is courageous. गाइड बहादुर होती है। A scout is thrifty. गाइड मितव्ययी होती है। A scout is pure in thought, word and deed. गाइड मन, वचन और कर्म से शुद्ध होती है। वेल डन। कोई बच्चा मेरा
तारा पर बंगलू को भाई दे तारा पर बंगलू को भाई दे विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रे हमारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा सदा शक्ति बरसाने वाला प्रेम सुधा सरसाने वाला वीरों को हर्षाने वाला मातृभूमि का तन मन सारा मातृभूमि का तन मन सारा झंडा ऊंचा रहे हमारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा शान न इसकी जाने पाए चाहे जान भले ही जाए विश्व विजय करके दिखलाए तब होवे प्रण पूर्ण हमारा तब होवे प्रण पूर्ण हमारा झंडा ऊंचा रहे हमारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा कोठा चुक मुंडिया ले चल नदिया पार कोठा चुक मुंडिया ले चल नदिया पार कोठा नहीं चुकना मैं रहना शरीका नाल कोठा नहीं चुकना मैं रहना शरीका नाल ओ दिन तेरी माँ लड़ती राती लड़दा तू दिन तेरी माँ लड़ती राती लड़दा तू जिंद मेरी सूली चढ़ती दुखी करदा तू जिंद मेरी सूली चढ़ती दुखी करदा तू सरंदिया तेरी माँ जुटनी परंदिया जुटना तू सरंदिया तेरी माँ जुटनी परंदिया जुटना तू शवाइयाँ तेरी माँ जुटनी थानेदार कुटना तू शवाइयाँ तेरी माँ जुटनी थानेदार कुटना तू रोज संया पिया औंदा थो डिगदा तू रोज संया पिया औंदा थो डिगदा तू लुए दिया बेले नुआ
सवेरे रोज लग जे तू भौंकण सौंकण सौंकड़े सौंकण सौंकड़े छप्पड़ी च पानी लग डुब मार तू मार तू मार तू मार तू मार माही मेरे लिए ले आया सूट ओदे हत्थों खोलिया चक्के सूर कीते फेस पाउडर लकोलिया तू भी मेरे नाल किते काटियां चड़ेले मैं सी बनाए लैगे पक के करेले पट्टनियां गुत्त नाल दंद कड्डणे मैं भी तोड़नियां लत्तां ते भलेखे कड्डणे तैनू अकले ना भोरा उंज मारदी तू शौंकण सौंकण सौंकणे सौंकण सौंकणे छप्पड़ी च पानी लैके डुब मार तू मार तू मार तू मार तू मार तू मार जान मेरी नू मैं से आपा जे आपा लिया कादा दो जानिया ना व्याह करवा लिया एक फड़ी बैठी सी गलावा अग लगनी दूजी ने गुस्से च हथ गुत्तनी नू पा लिया सारा दिन कुकड़ां दे वांगू लड़ लड़ सारे टब्बर दी तौबा करवाई हुई आजी दो तीवियां ने मेरी जिंद सूली उत्ते लटकाई हुई आजी दो तीवियां ने सारे पिंड विच चर्चा कराई हुई आजी दो तीवियां ने हर वेले मेरियां तू रिसा रही करती देख देख सारा दिन रहे मेथों सड़दी रहन दे तू मेरे उत्ते दोष ना लगा मैं भी पुट पुट देनी तेरी पूतनी भला किवें कौड़ा कौड़ा झाके तेरे डेले भन्न दूं मैं भी मार मार बांदरी दा मुंह भन्न दूं जे काम दा कोई कह दे जदे लग जे तू हौंकण सौंकण सौंकणे सौंकण सौंकणे छप्पड़ी च पानी लैके डुब मार तू मार तू मार तू मार तू मार माही मेरा भोला गल्ला मिठियां ते आ गया टब्बर साडे नू तेरा चांदू टूना खा गया नी तू हणी बाबेआं दे धागे इकट्ठे कर दे मैं तां किसे साध दे मकान भी ना चढ़दे बस बस ऐना भी नहीं झूठ बोली दा तू कर ला शर्म नी तू फिर तोली दा जिद्दां मार दे छड़प्पे डड्डू टप्पदी तू औंकण सौंकण सौंकणे सौंकण सौंकणे छप्पड़ी च पानी लग डुब मार तू मार तू मार तू मार तू मार बस जोगी जंगलां दे समुंदरा तू महलां दी रानी बस जोगी जंगलां दे समुंदरा तू महलां दी रानी फिर कह दूं ना हो जोगिया देगा कोई निशानी फिर कह दूं ना हो जोगिया देगा कोई निशानी पलाई दे ओ समुंदरा ठंडा बगदा पानी ओ घुट पलाई दे ओ समुंदरा ठंडा बगदा पानी ए दुनिया वैरी ओ जोगिया नहीं बचदी जिंदगानी ए दुनिया वैरी ओ जोगिया नहीं बचदी जिंदगानी तेरा दिल अड़िए किसे रखा तेरा रेशमी रुमाल दिले लमा तेरा दिल अड़िए किसे रखा तेरा रेशमी रुमाल दिले लमा तेरा दिल अड़िए Adonai, DP Sir, Honorable Alusi Sir, respected
respected teachers, and dear scouts and guides. A very charming evening to one and all present here. Today, I, Paras of JNV Basoli, am present here in front of you to express my views on this camp, which are as. First of all, I am very glad to be a part of this camp. As through this camp, I came to know about many things, especially about discipline and behavior. And I would also like to draw the attention of all guests, scouts and guides towards the efforts and determination of our trainers, especially our RP Kotwal sir and Rakesh sir. This camp majorly focuses on skill development as also prescribed in NEP 2020. Moving ahead towards the camp routine, in the morning we used to perform BP6 exercises which focuses on all body parts from head to toe. The most important part of our routine was the flag procedure, as this teaches us about respect and harmony towards the nation and our flag. I also like the teaching way of our trainers, as they taught us in a very joyful manner. In this camp, we learned about estimation, first aid, compass, pioneering and various types of knots, etc., which also helps us in our day-to-day life. The most fun part of this camp was the campfire, as in this, all the tiredness of whole day vanishes. And I wish that this type of camp should be conducted in every 6 to 8 months for the betterment of children. And as this camp focuses on practical knowledge other than classroom education. And in the end, I would like to say that stay disciplined, as discipline is the bridge between your goals and your achievements. Thank you. सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे नेक है। कलम की जो जगह थी वो वही है, पर उसका नाम तक बाकी नहीं है। कलम की नोक पे नुकता है कोई, जो सच है वो भला झुकता है कोई। बचपन में थोड़ा
बदला लेने जाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, मुझे माउस से बदला लेने जाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। देश साडा डोगरा मिठी साडी डोगरी जुबान, ओ दोस्तों मिठी साडी डोगरी जुबान। देश साडा डोगरा ते वेश साडा डोगरा मिठी साडी डोगरी जुबान, ओ दोस्तों मिठी साडी डोगरी जुबान। जे पारा ते फिकर दी सजदे पीने की है पानी ठंडा ठार, ओ दोस्तों पीने की है पानी ठंडा ठार। देश साडा डोगरा ते वेश साडा डोगरा मिठी साडी डोगरी जुबान, ओ दोस्तों मिठी साडी डोगरी जुबान। पाठशाला से घर अपने हाथों से खाना खिलाती माँ, लौट आता मैं जब पाठशाला से घर अपने हाथों से खाना खिलाती माँ। राज भरे अपनी ममता के आंचल तले, तब यादें मुझको सुलाती माँ। राज भरे अपनी ममता के आंचल तले, तब यादें मुझको सुलाती माँ। सोचते दिल में कितनी उलटी रही, रात भर दर्द मुझको सताता रहा। चार पैसे कमाने में आया है गाँव मेरा, मुझे याद आता रहा। गाँव मेरा मुझे याद आता रहा। वक्त का ये परिंदा लीडर ऑफ कोर्स श्री कोतवाल जी, सभी अध्यापक साहिबान और बड़े प्यारे प्यारे स्काउट्स एंड गाइड्स। एजुकेशन पाने के लिए हम यहाँ पर हैं। एजुकेशन की जो डेफिनेशन होती है वो ये होती है कि एक प्रोसेस से, एक पूरी प्रक्रिया से गुजर के जब आदमी के व्यवहार में एक पॉजिटिव चेंज आता है तो उसे एजुकेशन कहते हैं। ये सिखाया जाता है बीएड वगैरह में भी और भी दूसरी चीजों में कि एक प्रक्रिया से गुजरने के बाद बच्चे में या मनुष्य में जो भी सकारात्मक चेंज आएगा, सकारात्मक पॉजिटिव चेंज, वो एजुकेशन होती है। आगे बताते हैं ये 3 तरह की होती है, वो तो आप जानते होंगे। एक तो वही तैयार होकर विद्यालय जाएं, एक सिलेबस पढ़ें, समय पे एग्जाम दें, पास हो जाएं, क्लासेस बढ़ती जाएं, पहली, दूसरी, तीसरी, 10वीं, 12वीं, ग्रेजुएशन, दैट इज फॉर्मल एजुकेशन।
औपचारिक शिक्षा। दूसरी होती है इनफॉर्मल, जिसमें कई बच्चे विद्यालय नहीं जा पाते, बहुत सारे कारण रहते हैं। तो जैसे ओपन स्कूलिंग है, वहां से कुछ सीख ले, वहां से पढ़ ले, वो अनौपचारिक शिक्षा। एक और होती है नॉन फॉर्मल एजुकेशन, वो हम कहां से सीखते हैं? वो यही है सब। ये सब भी हमें शिक्षा दी जाती है, ये भी एजुकेशन है। यहाँ बहुत सारी बातें जाने अनजाने आपको सिखा दी जाती है। जो इंसानियत की भावना है वो आपके अंदर धीरे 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 भर दी जाती है। और ये जो एजुकेशन है आपको एक सच्चा इंसान बनने में मदद करती है, जो शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य इतना ही नहीं है कि पढ़े लिखे एक रोजगार पा लिया, गुजारा हो गया, चलते बने। शिक्षा का उद्देश्य है मनुष्य में मनुष्यता भरना, इंसानियत भरना। वो चाहे देशभक्ति के माध्यम से हो, चाहे दूसरे क्रियाकलापों से। तो ये चीज बहुत महत्वपूर्ण होती है। और स्काउट गाइड ये जो मूवमेंट है, इसका उद्देश्य यही नॉन फॉर्मल एजुकेशन है। विद्यार्थियों में देशभक्ति की भावना धीरे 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 भर देना। ये विद्यार्थी सच्चे नागरिक होते हैं, यही सच्चे इंसान होते हैं। स्काउट लाज पड़े होंगे, प्रकृति के प्रेमी, एक दूसरे से प्यार करने वाले, एक दूसरे की मदद करने वाले, सच्चे वफादार। यही तो इंसानियत है। तो इस कैंप में मुझे पूरा विश्वास है कि आप सबके अंदर ये भावनाएं मजबूत हुई होंगी। पहले से थी, लेकिन वो मजबूत हुई। आगे जो और प्रक्रिया होगी, राज्य पुरस्कार में जाएंगे, दूसरे में जाएंगे, तो वही चीजें और ज्यादा मजबूत हो जाएंगे और आप देश के अच्छे नागरिक फाइनली बन पाएंगे। यही पूरी एजुकेशन सिस्टम का उद्देश्य होता है। खाली आना, क्लास लगा लेना, पढ़ लेना, परीक्षा पास कर लेना, वो एजुकेशन का उद्देश्य अंततः नहीं होता। अंततः होता है अच्छा इंसान बनना, इंसानियत लाना। तो इस उद्देश्य में आप कामयाब हैं, हम सब कामयाब हैं।